صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حاضرین محترم، اللہ رب العزت کا بے انتہا فضل و کرم ہے جس نے ہمیں زندگی میں ایک مرتبہ پھر شاہر سرور بار ربیع الاول شریف کے یہ مبارک تعزاتیں عطا فرمائی ہیں. اسلام میں نسبتوں سے عظمت نصیب ہوتی ہے. جس چیز کی نسبت عظیم ہو، نسبت کی وجہ سے اللہ رب العزت اسے عظمت اور اپنی بارگاہ میں شرف اور کرامت عطا فرماتا ہے. مکان ہمیشہ اپنے مکین کی عظمت سے پہچانا جاتا ہے. مکین جتنی عظمت والا ہو، مکان بھی ویسا ہی عظمت والا ہوتا ہے. اسی طرح زمانہ، وہ بھی اپنی نسبت کے اعتبار سے شان اور عزت و عظمت رکھتا ہے. جس زمانے کو، جن گھڑیوں کو اللہ تعالیٰ کے کسی مقدس بندے کے ساتھ، مبارک ہستی کے ساتھ نسبت ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس نسبت کی وجہ سے اس مقام کو، اس زمانے کو شرف عطا فرما دیتا ہے. ربیع الاول شریف عظیم نسبت رکھتا ہے. اس کی نسبت سرور کائنات رسالت مآب احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے ساتھ ہے. اور اللہ رب العزت کے محبوب اس کائنات میں، اللہ رب العزت کے بعد پوری کائنات میں سب سے افضل اور بالا ہے. مخلوق میں آپ سے افضل اور آپ سے اعلیٰ کوئی بھی نہیں. خالق کائنات کے بعد مخلوق میں رب نے جس ہستی کو مقام و مرتبہ عطا فرمایا، وہ اس کے محبوب کی ذات ہے. اس لیے جس مہینے کو، جس دن کو اور جن گھڑیوں کو سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نسبت حاصل ہو گئی، نسبت رسول کی وجہ سے پروردگار عالم نے اس دن کو بھی، اس مہینے کو بھی اور ان لمحات کو بھی شان اور عزت عطا فرما دی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی نسبت سے ربیع الاول شریف سال کے باقی تمام مہینوں میں اس نسبت کی وجہ سے معزز اور محترم ہو گیا. اور وہ مبارک دن اور وہ مبارک لمحات جن میں اللہ رب العزت کے محبوب کی جلوہ گری اس کائنات میں ہوئی، نسبت رسول کی وجہ سے اللہ رب العزت نے ان گھڑیوں کو اور ان لمحات کو بھی شرف اور اللہ رب العزت نے کرامت عطا فرما دی ہے. کسی دن کو بطور یادگار منانا، کیا اسلام میں اس کی کوئی شرعی حیثیت ہے کہ نہیں؟ ذہنوں میں یہ سوال آتا ہے. صدیوں پہلے آپ کی ولادت ہوئی تھی، 1400 سال کا عرصہ گزر چکا. ہر سال جب ربیع الاول آتا ہے، نہایت تزکو احتشام کے ساتھ اور بڑے ہی محبت بھرے انداز میں اتنا اہتمام کیوں کیا جاتا ہے؟ کیا اسلام کسی دن کو منانے کی اجازت دیتا ہے کہ نہیں؟ کیا سرکار کی سیرت طیبہ اس کے مطابق ہماری رہنمائی کرتی ہے کہ نہیں؟
कुरान हदीस का मुताला किया जाए तो कुरान हदीस हमारी इस तरफ रहनुमाई करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिन दिनों में अपनी कोई नेमत और रहमत उतारी है उन दिनों को फरहत व सुरूर के तौर पर और तशक्कुर के जज्बात से लबरेज होकर मनाना ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब की सुन्नत है। और जिन दिनों में कोई अजाब नाजिल हुआ उन दिनों को खौफ और गम की कैफियत से मनाना ये भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के प्यारों की सुन्नत है। बुखारी शरीफ और मुस्लिम शरीफ दोनों के अंदर एक हदीस आती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा तबूक की तरफ जा रहे थे। कुरान मुकद्दस में मैं ये वाक़या अर्ज़ करता हूँ, कुरान मुकद्दस में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया फ़ज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, लोगों को अल्लाह के दिन याद दिलाओ। दिन तो सारे अल्लाह के हैं, कौन सा दिन याद दिलाया जाए? हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा जो कुरान मजीद के सबसे बड़े मुफस्सर हैं, सुल्तान अल मुफस्सरीन में कहा जाता है, और जिनके बारे में सरकार ने दुआ फरमाई थी अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन वअल्लिमहु बित्तअवील, परवरदिगार आलम मेरे इस चच्चाजाद भाई को कुरान की समझ अता फरमा और दीन की समझ अता फरमा। उन्होंने इस आयत मुबारक की तफसीर में फरमाया कि अय्यामिल्लाह अल्लाह के दिनों से कौन से दिन मुराद है जिनको याद करने का हुक्म दिया गया। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं इससे मुराद वो दिन है जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से किसी उम्मत को कोई नेमत नसीब हुई, और इससे मुराद वो दिन भी हैं जिन दिनों में अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से किसी कौम पे अजाब नाजिल हुआ। जिन दिनों में अजाब नाजिल हुआ उनको भी याद करने का हुक्म, और जिन दिनों में कोई नेमत उम्मत को नसीब हुई उनको भी याद रखने का हुक्म दिया गया। और इस कायनात में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेशुमार नेमतें हमें अता फरमाई है, सबसे बड़ी नेमत वजूद मुस्तफा है जिनके कदमों की बरकत से रब ने पूरी दुनिया को सारी नेमतें अता फरमाई है। अगर सरकार की आमद न होती, सरकार की विलादत बासआदत न होती, सरकार की कायनात में जलवा करी न होती, किसी को कोई नेमत मिल ही नहीं सकती थी। ये सारी नेमतें विलादत मुस्तफा का सदका है, और खालिक कायनात फरमाता है कि अल्लाह के दिनों को याद दिलाओ, और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास फरमाते हैं अल्लाह के दिनों से मुराद वो दिन है जिस दिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किसी उम्मत को कोई नेमत अता फरमाई हो या किसी कौम पे अज़ाब नाज़िल फरमाया हो। अब देखिए सरकार की सुन्नत क्या है। हदीस शरीफ में आता है ग़ज़वा तबूक के मौके पे सरकार ग़ज़वा तबूक के लिए जा रहे हैं, रास्ते में वो बस्ती आ गई कौम समूद की बस्ती जिसकी तरफ हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी बनाकर भेजा था, और हजरत सालेह अलैहिस्सलाम को मोजज़े के तौर पर एक ऊँटनी अता फरमाई थी। कौम के बदनसीबों ने ऊँटनी की टांगें काट दी और उस ऊँटनी को हिला कर दिया। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने फरमाया अब तुम पर अजाब आएगा, और अजाब आया और पूरी की पूरी कौम तबाह और बर्बाद कर दी गई। सरकार की आमद से कई हजार साल पहले यह वाक़या हुआ था। सरकार जब उस बस्ती से गुजरे वहां पे दो कुएं थे, एक कुआं वो जहां से कौम समूद पानी इस्तेमाल करती थी, और एक कुआं वो जहां से हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊँटनी पानी पिया करती थी। नबी करीम अलैहिस्सलाम जब उस बस्ती से गुजरे तो आपने इरशाद फरमाया कौम समूद जिस कुएं से पानी लेके अपना निजाम जिंदगी चलाते थे, सरकार ने फरमाया उस कुएं का पानी इस्तेमाल नहीं करें। सहाबा इकराम ने या रसूलल्लाह आपके इरशाद फरमाने से पहले हमने उसी कुएं से पानी भर लिया है, अपने बर्तन भर लिए, अपनी हंडिया पका ली है, आटा गूंध लिया है। सरकार ने इरशाद फरमाया जो पानी बर्तनों में भरा है उस पानी को गिरा दो, उस कुएं से पानी लेके जो आटा गूंधा है वो आटा फेंक दो। आपने इरशाद फरमाया ये वो कुआं है, उस कौम का कुआं है जिन पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अजाब नाजिल फरमाया था। अब अजाब उस वक्त नहीं उतरा, ये हजार हा साल पहले की बात है, दरमियान में कई हजार साल गुजर गए, लेकिन सरकार ने फरमाया ये कुआं वो है, ये बस्ती वो है जिन पे अजाब आया था, आज भी उस कुएं का पानी इस्तेमाल नहीं करना। भरे हुए बर्तन
सरकार ने फरमाया पानी में भेज दिया जाए, उस पानी से गूंदा गया आटा सरकार ने फरमाया इस आटे को गिरा दिया जाए, और फिर सरकार ने फरमाया तुम उस कुएं से पानी लेके आटा गूंदो और बर्तन अपने भर लो जिस कुएं से हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी पानी पिया करती थी। हमारे शारी के हदीस यहां पे लिखा है उस वक्त ना ऊंटनी मौजूद, ना उस वक्त वो पानी पी रही है, ना उस वक्त अजाब नाजिल हो रहा है, लेकिन सरकार ने कई हजार साल बाद ये बता दिया कि जहां अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से अजाब आया है जब उस जगह से गुजरो तो अजाब के मंजर को याद करो, और जहां अल्लाह रब्बुल इज्जत के किसी मकबूल महबूब बंदे को या अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से किसी ऐसे जानवर को निस्बत होगी जिसकी निस्बत नबी की तरफ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आज भी वहां पर कदर रखी हुई है। सरकार ने फरमाया जहां से कौम समूद पानी पीती है वहां से पानी इस्तेमाल नहीं करना, और जिस कुएं से हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी ने पानी पिया था सरकार ने फरमाया वहां से पानी निकाल के बर्तन भी भर लो और अपने आटे भी गूंद लो। शारी ने भी फरमाते हैं सरकार ने अपने अमर से बता दिया अजाब की बस्ती से गुजरो तो खौफ और गम की कैफियत अपने ऊपर तारी कर लो, और जब उस मकाम से गुजरो जहां रब की रहमतें किसी वक्त उतरी थी सरकार ने अपने अमल से बता दिया उतरी तो कई हजार साल पहले हैं लेकिन आज भी वो बरकतें महसूस की जा सकती हैं। सरकार ने फरमाया वहां से पानी भर लो, अपने बर्तन भी भर लो, अपने आटा भी गूंद लो, और फिर उसके बाद इस बस्ती से गुजर के जब सरकार थोड़ा और आगे गए एक बस्ती और आती है, कुरान मजीद में आपने बारह वाक्य सुना होगा सरकार की विलादत बासआदत से पहले। अब रहा बादशाह हाथियों की फौज लेके आया था और उसने खाना काबा पे हमला किया था, और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अबाबी छोटे छोटे परिंदों के मुंह में कंकरियां देके उस कौम को हिला कर दिया था। जिस कौम पे ये अजाब नाजिल हुआ था उस वादी का नाम वादी मुहसर है। सरकार जब उस वादी के पास पहुंचे आपने अपनी ऊंटनी को एड़ लगाई और ऊंटनी की रफ्तार को तेज किया, और हदीस में आता है सरकार ने अपने सर मुबारक पे चादर डाली और सर मुबारक झुका के तेज तेज उस वादी से निकल गए, वादी से गुजर के आगे जाके सरकार ठहर गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अमल से बता दिया, ये सदियों पहले के वाकयात हैं और ये वाकया सहाबे फील का सरकार की विलादत से 40-50 दिन पहले का वाकया है, लेकिन जब रब के महबूब उस वादी से गुजर गए हैं उस वक्त अजाब नाजिल नहीं हो रहा था, लेकिन सरकार ने वहां ठहरना रुकना गवारा नहीं किया कि ये बस्ती नुज़ूले अज़ाब वाली बस्ती थी। हमारे शारी हदीस ने लिखा है जो नुज़ूले अज़ाब वाली बस्ती है सरकार ने वहां ठहरना गवारा नहीं किया, सरकार ने वहां से पानी लेना गवारा नहीं किया, सहाबा के भरे हुए बर्तन उबेद दिए गए, गूंदा गया आटा सरकार ने फरमाया फेंक दो, जिस बस्ती से हजरत सालेह अलैहिस्सलाम की जिस कुएं से सालेह अलैहिस्सलाम की ऊंटनी पानी पीती है सरकार फरमाते हैं उस कुएं से पानी निकालो, बर्तन भी भर लो, आटे भी गूंद लो। बता दिया जहां रब की तरफ से अजाब नाजिल हुआ वो असरात भी बाकी हैं, और जहां रब की तरफ से रहमतें और बरकतें नाजिल हुई वो असरात भी बाकी हैं। तो सरकार ने अपने अमल से बता दिया जमाना कितना गुजर गया है, कई हजार साल गुजर गए, जहां अजाब नाजिल हुआ वहां वो असरात अब भी बाकी हैं, और जहां अल्लाह रब्बुल इज्जत की रहमतें नाजिल हुई वो असरात भी बाकी हैं। तो जरा गौर कीजिए ये सरकार ने अपने अमल से बता दिया ऊंटनी की निस्बत नबी से है, नबी की निस्बत ऊंटनी से, और ऊंटनी की निस्बत कुएं से है, और उस कुएं की वो बरकतें सदियों बाद भी मौजूद हैं, और सरकार फरमा रहे पानी लेके इस्तेमाल कर लो। तो पता चला जिस वक्त को, जिन घड़ियों को, जिन लम्हात को अल्लाह रब्बुल इज्जत के किसी मकबूल और महबूब के साथ या मकबूल और महबूब बंदे के साथ निस्बत रखने वाली चीज के साथ निस्बत हो जाए, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उतरने वाली रहमतों के असरात सदियों बाद भी बाकी रहते हैं। जब ये सरकार के अपने अमल से साबित है ऊंटनी पानी पिए असरात सदियों बाद तक बाकी रहे, तो रब के महबूब जिन तमाद में इस कायनात में जलवा घर हुए उसकी रहमतों और बरकतों का आलम क्या होगा। वो महीना, वो दिन, वो रात और
वो लम्हात जब भी साल के बाद लौट के आते हैं, वो ही रहमतें और बरकतें उम्मत को फिर नसीब होती है। और बड़ी आम सी मिसाल है, कुरान मजीद शबे कदर में नाजिल हुआ था, और शबे कदर आज से कई हजार साल पहले हुए, 1400 साल पहले कुरान हकीम नाजिल हुआ है, लेकिन आज भी जब रमजान मुबारक आता है तो शबे कदर मनाई जाती है और सारे मनाते हैं, और कोई इनकार नहीं करता। अगर पूछा जाए कि आप कुरान आज नाजिल हो रहा है, कहते हैं नाजिल तो सदियों पहले हुआ था, 1400 साल पहले नाजिल हुआ है। जब 1400 साल पहले कुरान नाजिल हुआ है, उस रात को शबे कदर मनाई जाती है, हर साल क्यों मनाते हो? कहते हैं जब वो वक्त लौट के आता है तो रहमतें फिर नाजिल होती हैं। ये निस्बत है उसके साथ, जब शबे कदर 1400 साल के बाद जब भी लौट के आए, वो रहमतें बरकतें नाजिल होती हैं। तो जिस महबूब के सदके रब ने पूरा कुरान अता फरमाया, जिस रात वो महबूब दुनिया में तशरीफ लाए, उसकी अजमत का आलम क्या होगा, उसकी बरकतों का आलम क्या होगा। वो महीना, वो दिन और वो रात जब अल्लाह रब्बुल इज्जत की सबसे बड़ी नेमत इस कायनात में जलवागर हुई, जब वो लौट के आती है, परवरदिगार आलम वक्त को महबूब की नस्बत से फिर बरकतें अदा फरमा देता है, और ऐसी बरकतें अदा फरमा देता है कि उन लम्हात में अगर तू अपने मालिक को याद करे, हमारे सूफिया ने लिखा है, हमारे उलमा ने लिखा है कि इन लम्हात में अगर कोई अपने मालिक को याद करता है और अपने मालिक की बारगाह में दुआ करता है, परवरदिगार आलम महबूब की नस्बत का एहतराम करने की वजह से मांगी की दुआओं को कबूल फरमाता है, जो मांगा जाए अदा फरमा देता है। शबे विलादत मुस्तफा और 12 रबीउल अव्वल शरीफ का मुबारक दिन और रबीउल अव्वल शरीफ का महीना सरकार की नस्बत के एतबार से पूरी कायनात में हर दिन, हर महीने और हर वक्त पे फजीलत रखता है, इसलिए कि इसकी नस्बत रब के महबूब के साथ होगी। तो किसी दिन को बतौर यादगार मनाना, ये सरकार की अपनी सुन्नत है, सरकार के अपने अमल से साबित है। बुखारी शरीफ के अंदर ये हदीस मौजूद है, सरकार हिजरत फरमा के मदीना मुनव्वरा तशरीफ ले गए। आपने देखा 10 मुहर्रम को मदीने के यहूदी रोजा रखते हैं, तो सरकार ने पूछा क्यों रोजा रखते हो? उन्होंने 2 बजे बयान की। उन्होंने कहा एक वजह यह है, ये 10 मुहर्रम का दिन वो दिन है जब फिरौन गर्क हुआ था और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमारे नबी को उस वक्त फतह और कामयाबी अता फरमाई, और दूसरा उन्होंने कहा ये वो दिन है जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जूबी पहाड़ पे ठहरी। ये 2 नस्बतें बयान की। हजरत नूह अलैहिस्सलाम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से 1000 साल पहले हुए, जिस दिन उनकी कौम पे अजाब नाजिल हुआ और अजाब खत्म हुआ, कश्ती जूदी पहाड़ पर ठहरी, मदीने के यहूदी कहने लगे वो 10 मुहर्रम का दिन था। और जिस दिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फिरौन जैसे दुश्मन से निजात अता फरमाई, फतह अता फरमाई, वो कहने लगे ये भी 10 मुहर्रम का दिन है, हम इन नस्बतों की वजह से इस मुहर्रम के 10 मुहर्रम के दिन को मनाते हैं, रोजा रखते हैं। सरकार ने यह नहीं फरमाया, सदियां गुजर गई हैं, जमाने गुजर गए हैं, अब 10 मुहर्रम को रोजा रखने का क्या फायदा, ये नहीं फरमाया, बल्कि रब के महबूब ने फरमाया अगर तुम इस वजह से रोजा रखते हो, नहनु अहक्कु बिमूसा मिनकुम, मूसा अलैहिस्सलाम नबी होने के एतबार से मेरे भाई हैं, मेरा ज्यादा हक बनता है कि फिर मैं भी रोजा रखूं। सरकार ने खुद भी रोजा रखा और अहले ईमान को रोजा रखने का हुक्म भी दिया। हमारे शारे ने हदीस लिखा है, ये सदियों पहले के वाकयात है, जब भी 10 मुहर्रम का दिन आता, मदीने के यहूदी रोजा रखते हैं और सरकार की बिलमुमूम तालीम ये, आपने फरमाया अपने शियार यहूद और नसारा से अलग कर लो, यहूद और नसारा के साथ तुम मुशाबहत अख्तियार ना करो। ये सरकार फरमा सकते थे वो 10 मुहर्रम का रोजा रखते तुम छोड़ दो ताकि उनके साथ मुशाबहत ना हो जाए। हर मुआवले में सरकार ने यहूदियों और ईसाइयों से अपने आप को जुदा रखा है, लेकिन जब 10 मुहर्रम का रोजा रखने का वक्त आया, ना सरकार ने मना किया है बल्कि फरमाया हम ज्यादा हक रखते हैं, खुद भी रोजा रखा और अपने गुलामों को रोजा रखने का हुक्म भी दिया। तो जब सरकार ने अपने अमल से ही बता दिया कि सदियों पहले जो वाकया हुआ था, जब भी वो दिन लौट के आए, उसकी एक अहमियत है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में इस नस्बत की वजह से उसका एक मकाम और मर्तबा है, और सरकार ने अपने अमल से मना के बता दिया कि ये मेरी सुन्नत है, तो पता चला यौम मूसा मनाया जाए किसी को कोई एतराज नहीं, यौम नूह मनाया जाए किसी को कोई एतराज नहीं। तो जब रब के महबूब दुनिया में तशरीफ लाए, उस दिन को अगर बतौर यादगार मनाया जाए तो फिर एतराज क्यों पैदा हो जाता है? फिर तो एतराज नहीं करना चाहिए, इसलिए कि इस दिन की नस्बत की वजह से
और इस दिन की बरकत की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कायनात को ये सारे दिन अता फरमाए, ये सारी सआदतें सारी बरकतें अता फरमाई। किसी चीज़ को जायज और उसके अहमियत और बाकीत को पहचानने का एक तरीका ये है कि कुरान हकीम को देखा जाए, कुरान हकीम उसके बारे में क्या हुक्म देता है। मैंने जो आया मुबारक हजरात के सामने तिलावत की है, परवरदिगार आलम ने बड़ा वाज़ह तौर पे हमें बता दिया, इरशाद फरमाया कुल बिफ़ज़लिल्लाह व बिरहमतिही फबिज़ालिक फलियफ़रहू। ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए लोगों जब अल्लाह का फजल मिले और अल्लाह की रहमत मिले, ये फजल मिलने पर और रहमत मिलने पर फबिज़ालिक फलियफ़रहू, तुम्हें जाइए फर्ज करो, खुशी करो, मुसर्रत का इजहार करो। और वह खैरुम मिम्मा यजमाउन, फरमाया कि फजले इलाही के मिलने पे और रहमते इलाही के मिलने पे जो तुम खुशी करोगे ये उस चीज से बेहतर है जिसे तुम जमा करके रखते हो। यहाँ पे हमारे उलमा ने लिखा है जमा दो चीजें की जाती है, दुनिया के एतबार से देखा जाए तो माल जमा किया जाता है, आखिरत के एतबार से देखा जाए तो आमाल जमा किए जाते हैं। खालिक कायनात फरमाता है फजल और रहमत के मिलने पर ये खुशी करना ये माल जमा करने से भी बेहतर है और आमाल जमा करने से भी बेहतर है। तुम जो कुछ जमा करते हो हर चीज से बेहतर फजल और रहमत के मिलने पर खुशी करना ही उससे बेहतर है। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत का कोई फजल नहीं, औलाद मिले खुशी करो, जायदाद मिले खुशी करो, कोई आरजू पूरी हो जाए खुशी करो, कोई औदा मनसब मिल जाए खुशी करो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो फजल अता फरमाया खुशी करो, जो रहमत अता फरमाई खुशी करो। और इस कायनात में सबसे बड़ा फजल मेरे नबी की जात है और कायनात में सबसे बड़ी रहमत आमना के दार की जात है। अल्लाह का सबसे बड़ा फजल भी सरकार की जात और सबसे बड़ी रहमत भी अल्लाह रब्बुल इज्जत के महबूब की जात है। ये मैं नहीं कहता, खुद कुरान कहता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 22वें सिपारे में फरमाया بشر المؤمنین بأن لهم من الله فضلا كبيرا, मोमिनों को खुशखबरी सुना दो कि महबूब की सूरत में रब ने अपना फजल कबीर उन्हें अता फरमा दिया, सबसे बड़ा फजल अता फरमा दिया है। और वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन, फरमाया महबूब हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत करने वाला बनाकर भेजा है। कुरान कहता है फजल और रहमत के मिलने पर खुशी करो, और कुरान ही बता रहा है कि रब के महबूब की जात से बढ़ के ना कोई अल्लाह का फजल हो सकता है ना कोई रहमत हो सकती है। जब सबसे बड़ा फजल और सबसे बड़ी रहमत मिले तो सबसे बड़ी खुशी की जा सकती, सबसे बड़ी मुसर्रत का इजहार किया करो। और खुद नबी करीम अलैहिस्सलाम ने किस अंदाज से अपना मीलाद मनाया, कहा जाते फुलां ने नहीं मनाया, फुलां ने नहीं मनाया, ये तो कुरान कह रहा है फजल और रहमत के मिलने पर खुशी करो। और जब अल्लाह रब्बुल इज्जत का फजल भी और उसकी रहमत भी महबूब की जात है, अब तो फिर किसी दूसरी दलील की जरूरत नहीं, फिर तो गुंजाइश ही पैदा नहीं होती कि किसी और दलील का मुतालबा किया जाए। लेकिन इसके बावजूद सरकार ने अपने अमर से मनाया, और किस तरह मनाया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पे खड़े होकर लोगों से पूछा मन आना, ऐ लोगों मैं कौन हूँ, अर्ज के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका आप अल्लाह के रसूल हैं, जवाब काफी था, और सरकार अल्लाह के रसूल हैं, जवाब गलत भी नहीं। लेकिन सरकार ने फरमाया ये तो ठीक है, मैं अल्लाह का रसूल हूँ, आज तुम्हें कुछ अपनी जाती अजमतें और शानें भी बताना चाहता हूँ कि इसके अलावा भी रब ने मुझे कौन कौन फजीलतें और शानें अता फरमाई। अब ये जुबान रिसालत में आपसे अल्फाज निकले हैं और मस्जिद नबवी है और मिंबर रसूल पे खड़े होंगे, सरकार बयान फरमा रहे हैं इन्नल्लाह खलकल खल्का वजअलहुम फिरकतैन वजअलनी फिल खैरिहिम फिरका। सरकार ने फरमाया लोगों अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सारी मखलूक को पैदा किया और सारी मखलूक के दो ग्रोह बनाए, वजअलनी फिल खैरिहिम फिरका, और सरकार ने फरमाया दोनों ग्रोहों में जो बेहतरीन ग्रोह था रब ने मुझे उसमें पैदा फरमाया। सुम्मा जअलहुम कबाइला वजअलनी फिल खैरिहिम कबीलतन, उस बेहतरीन ग्रोह के रब ने फिर कबीले बनाए, और जो बेहतरीन कबीला था रब ने मुझे उस कबीले में पैदा फरमाया। ثُمَّ جَعَلَهُمْ بُيُوتًا وَجَعَلَنِي فِي خَيْرِهِمْ بَيْتًا, और बेहतरीन कबीले के आगे घर बनाए, और जो बेहतरीन घर है रब ने मुझे उसमें पैदा फरमाया। أَنَا خَيْرُهُمْ بَيْتًا وَخَيْرُهُمْ نَفْسًا,
सरकार ने इरशाद फरमाया, लोगों में अपनी जात के एतबार से भी सबसे बेहतरीन हूँ, अपने घर के एतबार से भी सबसे बेहतरीन। ये सरकार अपना मीलाद बयान करवा रही है, खानदानी शराफत को बयान फरमा रहे हैं, अपनी खानदानी अजमत को बयान फरमा रहे हैं कि रब ने सारी मखलूक को पैदा किया, दो ग्रोह बनाए, मुझे बेहतरीन ग्रोह में रखा, उस बेहतरीन ग्रोह के दो कबीले बनाए, मुझे बेहतरीन कबीले में रखा, और बेहतरीन कबीले के आगे घर बनाए। सरकार ने फरमाया, मुझे रब ने बेहतरीन घर में पैदा फरमाया, मैं जात के एतबार से भी सबसे बेहतरीन हूँ, मैं घर के एतबार से भी सबसे बेहतरीन। इस हदीस में दीन का कौन सा मसला बयान हुआ, नमाज की कौन सी फजीलत बयान हुई, हलाल हराम का कौन सा मसला बयान हुआ, इस हदीस में कोई दूसरा मसला बयान नहीं हुआ, सबसे बड़ा मसला अजमत मुस्तफा का मसला बयान हुआ है। सरकार ने अपनी जाती अजमत को बयान फरमाया कि मैं खानदान के एतबार से भी सबसे बेहतरीन, जात के एतबार से भी सबसे बेहतरीन, मैं कबीले और कुंबे के एतबार से भी सबसे बेहतरीन हूँ। और यहाँ ये बात काबिल गौर है, सरकार ने फरमाया, अल्लाह ने सारी मखलूक को पैदा किया, सारी मखलूक में फरिश्ते भी हैं, सारी मखलूक में अंबिया और रुसल भी हैं, सारी मखलूक में जिन भी हैं, सारी मखलूक में सारे हैं, और सरकार फरमाते हैं रब ने मुझे सबसे बेहतरीन पैदा फरमाया, मैं जात के एतबार से भी सबसे बेहतरीन हूँ, घर के एतबार से भी सबसे बेहतरीन हूँ। इमाम अहले सुन्नत ने इसी हदीस का तर्जुमा करते हुए फरमाया था, सबसे औला व आला हमारा नबी, सबसे बाला व बाला हमारा नबी। तो सरकार की नात आपने लिखी और सरकार की अपनी शान और अजमतों को बयान किया कि सरकार सबसे अफजल और आला है, वो इसी हदीस का तर्जुमा करते हुए आपने वो खूबसूरत करार देखा। दूसरी हदीस मुस्लिम शरीफ के अंदर मौजूद है, सरकार के सहाबा मस्जिद नबवी में बैठे हुए, रब के महबूब अपने काशाना एक्दस में, और सहाबा बैठ के कुछ तस्करा कर रहे हैं, इसी इसना में रब के महबूब काशाना एक्दस से बाहर तशरीफ लाए, देखा गुलाम बैठे हुए, आपने फरमाया, मा अजला सकुम, ऐ मेरे गुलामों, ये जलसा कैसा है, क्यों बैठे हुए हो, क्या जिक्र कर रहे हो। बड़ा प्यारा जवाब दिया, अर्ज करने लगे, या रसूलल्लाह, जलसना नदुता व नहमदुहु अला मा हदाना लिदीनिना व मन्ना अलैना बिका, आका हम बैठे हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र कर रहे हैं, उसकी हम्द व सना कर रहे हैं इस नेमत पर कि रब ने हमें इस्लाम जैसा दीन अता फरमाया, और आपको भेज के रब ने जो हम पे एहसान किया, इस एहसान पे अपने रब का शुक्र अदा कर दिया। सरकार ने सुन के यही फरमाया, मैंने आना का आ गया हूँ, अब तुम्हें पैगाम दे दिया है, तालीम पहुंचा दी है, अब मेरी आमद का जिक्र करना और इसका शुक्र करना, यहाँ बैठ के जिक्र करना, इसका क्या फायदा, जाओ कुरान पे अमल करो, जो दीन की तालीम तुम्हें दी इसकी तबलीग करो, पैगाम पहुंचाओ, ये भी बड़ा जरूरी है। सरकार ने ये नहीं फरमाया, सरकार ने बता दिया कि दीन की तबलीग भी बड़ी जरूरी है, रोजा भी बड़ा जरूरी है, हज जो ज़कात को अदा करना ये भी बड़ा जरूरी है, नमाज भी बड़ी जरूरी है, महबूब की याद भी बड़ी जरूरी है। आज लोग समझते महबूब की याद का कोई फायदा नहीं, तो सरकार ने बता दिया महबूब की याद भी बड़ी जरूरी है, इसके लिए भी महफिल सजाई जाए, इसके लिए भी मजलिस का इनेकाद किया जाए। सरकार ने फरमाया, मुझे कसम दो तुम यही कुछ कर रहे थे, हम हलमत इकरार करते हैं, कसम देते यही कुछ कर रहे थे। सरकार ने फरमाया, ये कसम किसी शक शुबे की बिना पे तुम्हें नहीं ली कि मुझे तुम्हारी बात पे कुछ शक था इसलिए कसम ली, बल्कि तुम्हें एक खुशखबरी सुनाना चाहता हूँ। अर्ज की, या रसूल अल्लाह, कौन सी खुशखबरी, फरमाया, अतानी जिब्रील व अखबरनी अन्नल्लाह युबाही बिकुम अल मलाइका, ऐ फर्शे जमीन पे बैठ के मेरी आमद का जो एहसान हुआ, रब का शुक्र अदा करने वालों तुम्हें खुशखबरी हो, तुम्हारे इस हुस्ने अमल पे रब फरिश्तों के सामने फखर फरमा रहा है। सुभान अल्लाह, तुम यहाँ बैठ के मेरी आमद का जिक्र कर रहे हो, रब के सबसे बड़े एहसान पे उसका शुक्र अदा कर रहे हो, तुम्हारा ये फेर ऐसा नहीं कि जिसकी तरफ तवज्जो न की जाए, निगाह रहमत तुम्हारी तरफ लगी हुई है और तुम्हारे इस हुस्ने अमल में रब फखर फरमा रहा है और फखर कुदसियों की जुमात में फरमा रहा है। मालूम हुआ ये मैंने सजदी फर्शे जमीन पे है और फखर अर्शे बरी पे किया जाता है। वो क्या कह रहे थे जो आज हम कहते हैं, मिल गए मुस्तफा और क्या चाहिए, फजल रब्बुल उला और क्या चाहिए। जब सरकार आ गए, सरकार मिल गए, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का सबसे बड़ा फजल है, सबसे बड़ी रहमत है,
رحمت الہی اور فضل الہی کے ملنے پہ رب کا شکر ادا کرنے کے لیے ایسی مجالس اور محافل کا انعقاد کیا جاتا ہے. اور ہمارے علماء نے لکھا ہے سرکار کا ذکر وہ اثر رکھتا ہے جو مقناطیسی کا کشش ہے, مقناطیس لوہے کو اپنی طرف کھینچتا ہے. اگر تم چاہتے ہو رب کی رحمتیں تمہارے شامل حال ہو جائے, رب کے محبوب کا ذکر کرو, اللہ کی رحمتیں شامل حال ہو جائے. اللہ رب العزت نے محبوب کے ذکر کو یہ برکت عطا فرمائی ہے, ایک دفعہ درود پڑھو وہ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. صرف 10 رحمتیں نازل نہیں کرتا, 10 گناہ بھی معاف فرماتا ہے. صرف 10 گناہ ہی معاف نہیں فرماتا, 10 درجے بھی بلند فرماتا ہے. محبوب کا ذکر سے کتنا پیارا ہے, ایک دفعہ ذکر کرو وہ کم از کم 30 انعامات عطا فرماتا ہے. اور میلاد کی محفل کی اور برکتیں چھوڑ دو, یہ ایک ہی برکت کیا کافی ہے کہ کثرت کے ساتھ رب کے محبوب کی ذات پہ درود و سلام کے تذکرے پیش کیے جاتے ہیں. جب بھی سرکار کے میلاد کی محفل ہوتی ہے, شروع بھی سرکار کے درود و سلام کے, سرکار کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے سے شروع ہوتی ہے, اور اختتام بھی رب کے محبوب کی ذات پہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کر کے ختم کیا جاتا ہے. اور رب کے محبوب کا ذکر اسے کتنا پسند ہے کہ ذکر کرتے جاؤ وہ اپنی رحمت شامل حال فرما دیتا ہے. بلکہ ہمارے محدثین نے یہ لکھا ہے کہ محفل میلاد کی برکتوں میں سے بہت بڑی برکت یہ ہے, یہ بات آج کے دور میں کسی مفسر محدث سے نہیں لکھی, علامہ ابن جوزی اور بہت دیگر جلیل القدر محدثین نے لکھا ہے. وہ فرماتے ہیں محفل میلاد کی برکتوں میں سے خصوصی برکت یہ ہے, جس جگہ سرکار کے میلاد کی محفل کا انعقاد کیا جاتا ہے پورا سال وہاں رب کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے, اور قبولیت دعا کے لیے اور آرزوؤں کو پورا کرنے کے لیے اگر تو چاہتے ہیں میری دعا قبول ہو جائے, میری آرزو پوری ہو جائے, وہ فرماتے ہیں رب کے محبوب کی میلاد کا تذکرہ کرو, اللہ رب العزت تمہاری دعاؤں کو بھی پورا فرما دے گا, تمہاری ضرورتوں کو بھی پورا فرما دے گا. جہاں رب کے محبوب کے میلاد کا ذکر کیا جاتا ہے اللہ رب العزت کی خصوصی رحمتیں نازل ہوتی ہیں. ابو لہب جیسا کافر بھتیجا سمجھ کے زندگی میں ایک مرتبہ خوشی کرے اور اپنی ڈونڈی کو اشارہ کر کے آزاد کر دے کہ جا بھتیجے کی ولادت کی خوشی میں تجھے میں نے غلامی سے آزاد کر دیا. بخاری شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہے, حضرت عباس فرماتے ہیں مرنے کے بعد میں نے خواب میں دیکھا, پوچھا بتا ہم سے جدا ہو کے تیرے ساتھ کیا معاملہ ہوا, کہنے لگا سخت تکلیف میں ہوں, عذاب میں مبتلا ہوں, لیکن جب سوار کا دن آتا ہے میرے عذاب میں کمی کرا جاتی ہے, میری انگلیوں سے ٹھنڈے پانی کا چشمہ جاری ہوتا ہے, میرے عذاب میں تخفیف کر دی جاتی ہے. حدیث بخاری شریف میں ہے, ہمارے جتنے شارحین حدیث نے اس کی شرح لکھی ہے وہ فرماتے ہیں غور کرو, کافر ہو ابو لہب جیسا ساری زندگی مخالفت کرے, بھتیجا سمجھ کے ایک مرتبہ خوشی کرے, رب اس میں بھی یہ کرم فرما دیتا ہے, عذاب میں کمی کر دیتا ہے. آقا کا نام لیوا ہو, امتی ہو, نسبت محبوب پہ فخر کرنے والا ہو اور سرکار کو اپنا آقا اور مولا سمجھ کے ہر سال اگر میلاد کی محفل کرے گا تو وہ کیسے معلوم رہ سکتا ہے. اگر ابو لہب جیسا کافر معلوم نہیں رہتا تو سرکار کا نام لیوا اگر کرے گا خلوص و محبت کے ساتھ وہ کیسے محبوب رہ سکتا ہے. بڑی برکتیں ہیں اللہ رب العزت کے محبوب کی ذکر کی, بہت بڑی سعادتیں ہیں, بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو پروردگار عالم نے اپنے محبوب کی ذات کے ساتھ یہ کمال درجے کی محبت نصیب فرمائی. سرکار کے ذکر کی محافل کو وہ تلاش کرتے ہیں, ڈھونڈتے ہیں ذکر مصطفیٰ کی کوئی محفل مل جائے تاکہ چند گھڑیاں وہاں بیٹھ کے سکون کی دولت حاصل کر سکے. اللہ رب العزت اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبتوں کی یہ خیرات ہمیں بھی نصیب فرمائے, کثرت کے ساتھ محبوب کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اپنے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصی توجہات ہمارے شامل حال فرمائے.